सो फ्रेंड्स, क्या आपका लैपटॉप भी ऑन करते टाइम बीप की साउंड देता है और कंटिन्यू बीप करता रहता है, या कभी बीप दे रहा है तो आप कीबोर्ड का बटन प्रेस करते हो तो आपका लैपटॉप बीप देना बंद कर देता है। और फ्रेंड्स, कभी कभी इशू ऐसा आता है कि आप लैपटॉप चला रहे हैं तो उसमें ऑटोमेटिक टाइपिंग शुरू हो जाती है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, स्टेप बाय स्टेप वीडियो को फॉलो करते रहिएगा। देर न करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो फ्रेंड्स, इस सिचुएशन में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है कीबोर्ड का। अगर आपका कीबोर्ड प्रॉब्लम कर रहा है तो आपका लैपटॉप बीप देने लगता है। इस सिचुएशन में अगर आप कीबोर्ड चेंज नहीं करना चाह रहे तो आप एक सोल्यूशन कर सकते हैं कीबोर्ड के कनेक्शन को निकाल कर। और फ्रेंड, इसमें आप लोग कनेक्शन किस तरीके से निकालना है वो इस वीडियो में देख सकते हैं। और मैंने इस वीडियो में ये भी दिखाया है कि किस तरीके से आप कीबोर्ड को चेंज कर पाएंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको कि लैपटॉप को अपने बैक साइड के पैनल को ओपन करना है और बैक साइड के पैनल को ओपन करके कीबोर्ड का जो स्क्रू लगा होता है उसे एक बार निकाल देना है। ये स्क्रू फ्रेंड्स हर मॉडल के अलग अलग हिसाब से होता है फ्रेंड्स, तो आप अपने मॉडल के अकॉर्डिंग इसे ओपन कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पर देख लिया इस लैपटॉप में कोई भी बैक साइड में स्क्रू नहीं लगा हुआ है। सो फ्रेंड्स, मैं इसे बैक साइड से फिर से क्लोज़ कर दे रहा हूँ। इसके कवर को उसी तरीके से फ्रेंड्स वापस लगा देना है। और चलिए लैपटॉप को फ्रंट साइड से ओपन करते हैं और वहाँ से निकालते हैं इसके कीबोर्ड को। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं स्क्रू ड्राइवर की बिट सेट कर ले रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत पतले स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी, जिसकी मदद से मैं यहाँ पर कीबोर्ड को बाहर निकालने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप लोग कीबोर्ड को बाहर निकाल सकते हैं। और इस कीबोर्ड का कनेक्शन फ्रेंड्स पहले से निकला हुआ है, क्योंकि ये कीबोर्ड ख़राब था। इसी तरीके से फ्रेंड्स, अगर आप कीबोर्ड चेंज नहीं करना चाह रहे तो यहाँ से कनेक्शन निकाल दीजिएगा और आपके पास कोई एक्सटर्नल कीबोर्ड हो तो आप इसमें लगाकर यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर फ्रेंड्स कीबोर्ड को हटाया है तो अंदर के लिए काफ़ी डस्ट है और इसके कूलिंग फ़ैन पे भी काफ़ी डस्ट जमा हुआ है, तो मैं इसे क्लीन कर दे रहा हूँ, जिससे हमारे लैपटॉप का परफॉर्मेंस भी बेटर हो जाएगा। फ्रेंड्स, इसके बाद आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है। आपको लेना है एक नया कीबोर्ड और इसमें लगा देना है, और किस तरीके से लगाना है वो आगे इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। फ्रेंड्स, क्लीनिंग ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि डस्ट की वजह से हमारे लैपटॉप में प्रॉब्लम आते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं कर दे रहा हूँ इसे ठीक से क्लीन। इसके बाद लगाएंगे अपना हम नया कीबोर्ड। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ले लिया है एक नया कीबोर्ड और इसे किस तरीके से कनेक्शन देना है और किस तरीके से करना है कनेक्ट वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। फ्रेंड्स, कीबोर्ड के बैक साइड में एक लेबल लगा होता है, उसे छुटाकर आप इसे इस तरीके से चिपका दीजिएगा और हमारा कीबोर्ड का जो केबल है उस पर अप साइड को अप ही रखना है। अभी आप देख सकते हैं मैं जो कनेक्शन कर रहा हूँ उसमें भी इसमें अप लिखा हुआ है, जो हमें ऊपर की साइड में रखना है। और इस तरीके से फ्रेंड्स कीबोर्ड को लगाना है और कर देना है प्रेस, और इसके जो लॉक्स हैं लैपटॉप के उसमें कीबोर्ड ठीक से सेट हो जाएगा। और चारों तरफ से कर दीजिएगा ठीक से प्रेस। अब मैं कर दे रहा हूँ यहाँ पर लैपटॉप को ऑन, और इसके बाद मैं आपको चेक कराऊंगा कि कीबोर्ड ठीक से वर्क कर रहा है या नहीं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा लैपटॉप बूट कर रहा है। इस वीडियो में जो आप लैपटॉप देख पा रहे हैं वो डेल ब्रांड का लैपटॉप है, और इस लैपटॉप में विंडोज 7 इंस्टॉल कर रखा है। सो फ्रेंड्स, जब तक हमारा लैपटॉप बूट हो रहा है, यहाँ पर अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर काफ़ी टेक्निकल वीडियोस मिलती रहती हैं। सो फ्रेंड्स, हमारा लैपटॉप बूट हो चुका है और हमारा सिस्टम लॉगिन हो रहा है। इसके बाद फ्रेंड्स, मैं नोटपैड की फ़ाइल खोलकर आपको इसमें टाइप करके दिखा दूंगा कि लैपटॉप का कीबोर्ड वर्क कैसे कर रहा है। कोई इशू तो अब नहीं कर रहा है। सो फ्रेंड्स, हमारा लैपटॉप यहाँ पर ऑन हो चुका है। अब मैं इसमें एक नोटपैड की फ़ाइल को ओपन करके आपको इसकी टाइपिंग करके दिखा दे रहा हूँ कि सारे की इस लैपटॉप में वर्क कर रहे हैं या नहीं। फ्रेंड्स, मैक्सिमम लैपटॉप के कीबोर्ड सिर्फ इसी वजह से ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि उनके अंदर डस्ट जाता रहता है, और जब डस्ट बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है तो वो वर्क करना बंद कर देते हैं। सो फ्रेंड्स, बेहतर ये होगा आप यहाँ पर इसके लैपटॉप पे की गार्ड जो आता है फ्रेंड्स वो लगा के रखें, तो आपका
कीबोर्ड की लाइफ काफ़ी लॉन्ग रहेगी। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने नोटपैड को ओपन कर लिया है और आपको दिखाता हूँ आप इसकी टाइपिंग। सो फ्रेंड्स यहाँ पर कीबोर्ड के सारे बटन काम कर रहे हैं और ठीक से वर्क कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके आप लोग भी इस तरीके से कीबोर्ड को चेंज कर सकते हैं। अगर आप चेंज नहीं करना चाह रहे हैं तो आप इसके कनेक्शन को निकाल के एक एक्सटर्नल कीबोर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।